सो हाय गाइस, कैसे हो आप सब? ठीक होंगे? हाई हो, बढ़िया होंगे, बढ़िया रहना। तो गाइस आज ना मैं आया हूँ यहाँ पे बच्चों के कब्रिस्तान। ये सारा बच्चों का कब्रिस्तान है। आज मैं ये देखने आया हूँ कि रात को वो दिखाई देते नहीं देते। बताते हैं ना लोग, वो यहाँ पे टैंक भी रहते, वो बोलते रात को यहाँ पे मतलब आवाज़ आती है रोने की, बच्चों की। तो आज मैं वही देखने आया हूँ, क्या सच में है या नहीं है। इधर बिल्कुल पानी वानी है। इस शहर की आवाज़ आ रही है शायद। ये बिल्कुल सारा वही बच्चों का कब्रिस्तान है। जब बच्चों को दिखनाते हैं ना यहीं पे वो बड़े वो जो है ना वहाँ से दिखाते हैं, मतलब उनको आ जाती है। उन्होंने बोला था कि आप भैया एकदम चेक कर दो क्या सच में है। भाई सारा कुछ तो है। कोई है यहाँ पे? पक्का वहाँ पे तो कुछ तो है। आपको बंद दिखाई दे रहा है, नहीं दे रहा? रोने की आवाज आ रही है। ये बच्चे रोते हैं ना वैसे। प्लीज यहाँ पे कोई है तो बताओ। भाई साहब कुछ तो है। आगे में जाने की हिम्मत नहीं हो रही। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो यार। ग्रीन वाला आपको बटन दिखाई दे रहा होगा नीचे, सब्सक्राइब कर दिया करो यार। बहुत मेहनत लगती है मुझे बनाने की। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब के लिए बाय।